नमस्कार, मैं डॉक्टर ए.के. सिन्हा, आनंद होम्यो क्लिनिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, ठंडी के मौसम स्टार्ट हो गई है और इस समय बच्चे, बूढ़े सभी लोग एक खास बीमारी से परेशान हो जाते हैं। इस बीमारी से परेशानी इतनी होती है कि हमारी नींद हराम हो जाती है। आपको हम उस बीमारी के बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे इस बीमारी से हम बचे कैसे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों, आज की ये सामान्य बीमारी है जिसे हम खांसी कहते हैं। खांसी यह अपने आप में कोई बीमारी नहीं है। यह एक समस्या है जो सामान्य रूप से किसी अन्य बीमारी के साथ उत्पन्न होती है। ये समस्या अगर हमको उत्पन्न होगी तो इसका कुछ खास कारण होते हैं, जिसे हम सीलन वाले जगह पर ज़्यादा रहेंगे तब, अगर हम कहीं ठंडे जगह पर चले जाएंगे तब, फिर हमें गर्म ठंडा चीज़ अगर एक साथ सेवन कर लेंगे तब, अगर कहीं बाइक चला लिए तब, या फिर हम तले भुने सामान ज़्यादा खा लिए तो यह बीमारी हमें ज़्यादा होती है। अब बात करते हैं कि ये बीमारी जिसे हम खांसी कहते हैं, सामान्य रूप से हम इसे 2-3 भाग में अलग अलग खांसी के नाम से जानते हैं। जैसे साधारण खांसी, कुकुर खांसी जिसे काला खांसी भी कहते हैं, दम्मा, ये सब खांसी के प्रकार हैं। लेकिन आज हम बात करेंगे सामान्य खांसी। सामान्य खांसी क्या है? तो सामान्य खांसी की जो कॉज है उस पर हम लोगों ने डिस्कस किया कि खांसी एक समस्या, अलग समस्या नहीं, यह समस्याओं के साथ उत्पन्न है। अगर किसी को खांसी है तो हम उन्हें कुछ होम्योपैथिक दवाएं देंगे और वह बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। इससे पहले कि अगर हमको एकाएक खांसी स्टार्ट हुआ हो तो हम उस स्थिति में बच्चे को या अपने 2-2 बूंद एकोनाइट 30 नंबर लेंगे। 1 से 2 दिन में हमारी खांसी एकदम बिल्कुल सही हो जाए। अगर यह खांसी लंबी समय तक चले यानी क्रोनिक हो जाए तो इस स्थिति में हम सल्फर को 30 नंबर सल्फर दिन में 2 बार सुबह और शाम लेंगे। ये 2-4 दिन में खांसी ठीक हो जाएगी। इसके साथ एक और है कि अगर खांसते खांसते मेरा चेहरा लाल हो जाए, तमतमा जाए, लगे एकदम गुस्सा जैसा चेहरा हो जाए, तो इस स्थिति में हम बेलाडोना 30 नंबर 2-3 बूंद लेंगे, बीमारी जड़ से ठीक हो जाएगी। अगर सूखी खांसी हो, जरा सा हिले डोले या किसी भी हरकत पाए और खांसी परेशान कर दे तो इस स्थिति में हम बरौनिया 30 नंबर दिन में 2-2 बूंद लेंगे, खांसी जल्दी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, इसके साथ हम 2 तरह की खांसी पर डिस्कस करेंगे। एक सूखी खांसी जिस खांसी में हमें बलगम नहीं निकलता, और एक ऐसी खांसी जिसमें हमें बलगम निकलती है, उसे हम तर खांसी कहते हैं। सूखी खांसी के लिए हमने 3 होम्योपैथिक दवा मार्केट से लाएंगे और तीनों दवाओं को एक साथ मिलाकर या फिर अलग अलग टाइम में हम कुछ दिन तक लेते हैं। हमारी सूखी खांसी जड़ से खत्म हो जाती है और वह दवा है एकोनाइट, स्पोंजिया और हिपरसल्फ। तर खांसी के लिए इसी तरह की एक कॉम्बिनेशन है जिसमें हम 3 होम्योपैथिक दवाओं को लाते हैं और उसको एक साथ मिक्स करते हैं, या फिर तीनों दवाओं के 2-2 बूंद आधा कप पानी में लेते हैं और दिन में सुबह, दोपहर और शाम लेंगे तो मेरी बीमारी जड़ से ठीक हो जाएगी। और इसमें 3 जो मेडिसिन है उसका नाम है कालीबाइक्रोम, र्यूमेक्स और एंटीटार्ट। इसके बाद अगर हमारी खांसी ठीक नहीं होती है तो हमें कुछ घरेलू उपाय करना होगा, जिसमें हम अदरक के रस मध के साथ लेंगे, यानी शहद के साथ लेंगे तो बीमारी हमारी जड़ से ठीक हो जाएगी। अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। अगर आप मुझसे इलाज करवाना चाहते हैं तो मेरे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करें। धन्यवाद।